ये हमारे बच्चे मस्त कूलर की हवा खाते हुए, ये हमारी ग्रेसी हैं जो मस्त चैन की नींद से सो रही हैं, हवा खा रही हैं कूलर की। ये देखिए कितनी क्यूट है। और ये हमारे छोटे छोटे से दोनों बच्चे, एक शोना एक भूरू, जो कि इनकी तरफ भी थोड़ी हवा की गई है, जो ये भी हवा खा रहे हैं। मतलब ये कूलर हम लोगों को मिलने वाला नहीं है इस पूरी गर्मी। कुछ और बंदोबस्त करना होगा, है ना क्यूट क्रेसी।